हाय एवरीवन। तो मेरी जो आपने लास्ट वीडियो देखी थी वो न्यूयॉर्क सिटी के ऊपर थी और मेरे परमानेंट रेजिडेंसी प्रोसेस के ऊपर थी, मेरी पूरी जर्नी थी। इस वीडियो में यहाँ पर एक स्नोस्टॉर्म हुआ था और मेरे पूरे ड्राइववे पे और पूरे बैकयार्ड हर जगह बर्फ़ जम गई है। तो मुझे अब ये बर्फ़ हटानी है, तो ये स्नो शॉवल लिया है मैंने और मैं आपको दिखाता हूँ स्नो कैसे हटाता हूँ मैं। ठीक है, तो ये ड्राइववे से हटानी है और पीछे से हटानी है। तो मैं पीछे से शुरू करूँगा, पीछे ज़्यादा नहीं हटाऊँगा, बस रास्ता बनाऊँगा नीचे सीढ़ियाँ जाने के लिए। फिर उसके बाद सामने आके ड्राइववे से पूरी क्लियर करनी पड़ेगी और रास्ता बनाना पड़ेगा ताकि हम घर भी गंदा ना हो, अंदर ये स्नो वाली चीज़ें से पैर वैर ना आए और जो है साफ़ भी हो जाए और गाड़ी वाड़ी निकालने में भी आसानी हो। ओके, तो बैकयार्ड में पहले से मैं रास्ता बना चुका हूँ, बट इसको थोड़ा और क्लियर करते हैं ताकि स्लिप वगैरह ना हो। तो अगर आप देखेंगे पूरा बैकयार्ड जमा हुआ है, पूरा स्नो स्नो पड़ी हुई है, हर जगह स्नो और काफ़ी ज़्यादा स्नो है। तो बहुत ठंड हो रही है। अब मैं आपको पहले दिखाता हूँ स्नो कितनी गहरी है। इतनी गहरी है भाई तो पहले इसको थोड़ा सा हटाते हैं यहाँ से और फिर अपना रास्ता बनाना हम शुरू करेंगे। बहुत भारी है एक्चुअली। अगर मैं इसको अभी नहीं हटाऊंगा तो ये पूरी जम जाएगी और अगर बारिश होगी तो वेट होने से बहुत भारी हो जाएगी और फिर इसको बिल्कुल नहीं हटा सकते, बहुत भारी हो जाएगी। आई मीन हटा तो सकते हो बट मेहनत ज़्यादा लगेगी। तो यहाँ की जितनी हटनी थी शायद मैंने हटा दी है। भाई मेहनत का काम तो बहुत है बट करना तो पड़ेगा। तो अब मैं रास्ता बनाते हुए आगे चलते हैं और सामने चल के ड्राइवे क्लियर करते हैं। ये जितना क्लियर होना था हो गया है। तो देखो ऐसे जम जाती है बर्फ़, ठंड है। पूरा जमा हुआ है बट थोड़ा सा पतली सी गली, एक रास्ता निकाल लेते हैं ताकि आने जाने में दिक्कत ना हो विदाउट एनी ज़्यादा स्ट्रेस और मेहनत। तो सबसे पहले शुरू करता हूँ। तो बैकयार्ड से वो छोटी सी गली बना के मैं वापस फ्रंट पे आ गया हूँ। तो इससे पहले मैं ड्राइववे को क्लियर करना शुरू करूँ और फ्रंट एंट्रेंस को क्लियर करना शुरू करूँ, सबसे ज़रूरी है गराज से ये हटाने का, क्योंकि जब गराज बंद होगा तो ये सील नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर बर्फ़ होगी और फिर गराज ठंडा रहेगा। तो सबसे पहले ये साफ़ कर देता हूँ ताकि मैं भूल ना जाऊँ। ओके, गराज पूरा गंदा हुआ पड़ा है क्योंकि स्नो से सारा गंदा हो गया है। तो इससे पहले जमे को हटा देते हैं। तो अब यहाँ पे बहुत मेहनत का काम है भाइयों। आसान लग रहा होगा बट आसान है नहीं ये।
समझ नहीं आ रहा कैसे हटाएं। ऐसे तो ये हटेगी नहीं। यार मैं कोई खेल रहा हूँ क्या? स्नो हटानी आ, वो देखो पीछे एक स्नो मूवर आ गया जो रोड से हटा रहा है सारी स्नो। काश मेरे पास भी ये होता और ये मेरी सारी स्नो हटा देता। यार ये एक राउंड मार जाए सारी स्नो हट जाएगी। तो हटाता हूँ और फिर लास्ट में आपको इसका एंड वो दिखाऊंगा। पहले मैं फ्रंट एंट्रेंस कर देता हूँ, वो ज़्यादा इजी लग रही है। तो यहाँ पर फ्रंट एंट्रेंस भरी पड़ी है, इसको करते हैं साफ, क्योंकि यहाँ किसी को आएगा कोई फिसल जाए चोट लग जाए भाई क्या फ़ायदा। तो सबसे पहले तो ऑलमोस्ट यहाँ से क्लियर हो गई है स्नो। तो आने जाने का रास्ता बन गया यहाँ से, क्योंकि स्नो क्लियर हो गई है। ओ तो मेरे को ज़रा जोश जोश में याद नहीं रहा और मैंने गलती से स्नो उठा के अपने कैमरा मैन पे डाल दी भाई। बेचारा मेरा कैमरा, उस बेचारे को ठंड लग रही है। मुश्किल है भाई, इतना आसान नहीं है।
समझ नहीं आ रहा है मैंने स्नो हटाई है और मचा दी है। एक तो अपने आप को ना सुपरमैन बनने की ज़रूरत नहीं है कि मैं सब एक साथ हटा सकता हूँ, बीच बीच में ब्रेक ले लेना चाहिए। अगर मुझे स्नो हटाते हुए और ही देख लेगा वो मेरे बारे में क्या सोचेगा। I remove snow, so I'm a remover. No, I don't know. I shovel snow, so I'm a shoveler. Oh, okay. I'm making good progress. तो बस ये लास्ट लेग है, ये लास्ट लेग स्नो में हटाने वाला हूँ। इसके बाद मैं थक गया, तो यहाँ जब भी स्नो पड़ती है हटानी पड़ती है। कुछ लोग प्रोएक्टिव होके उसी टाइम हटा देते हैं, कुछ लोग वेट करते हैं कि बारिश हो और स्नो हो और भारी हो जाए और मेहनत करके हटाएं। कुछ लोग हटाते भी नहीं है, सारे सही हैं। मैं फर्स्ट या सेकंड टाइम हटा रहा हूँ। बहुत ज़्यादा डिमांडिंग जॉब है ये, बहुत मेहनत लगती है, सांस फूल गई है। बस ये लास्ट लेग कंप्लीट करने के बाद आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। चीयर्स। हो गया। Alright guys, see you in the next video.